नमस्ते, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं पीठा बनाऊंगी। उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए चल देखते हैं। ये उसना चावल है, मैं आधा किलो इसको पानी में भिगो कर रखी थी पूरी रात भर। ये अरवा चावल, ये भी आधा किलो है, इसे भी भिगा कर रखी थी। ये उड़द दाल। अब मैं इस सबको पीस लेती हूँ। मैं अरवा चावल और उड़द दाल को एक साथ पीस लूँगी। ये उड़द दाल, अब मैं इसको पीस लेती हूँ। देखिए चावल और उड़द दाल का पेस्ट हो चुका है। अब मैं इसे बाहर कर देती हूँ एक बर्तन में। इस तरह से बाकी चावल और उड़द दाल को भी मैं पीस लेती हूँ। ये अरवा चावल और उड़द दाल की पेस्ट बन चुका है। अब मैं उसना चावल का पेस्ट बना लेती हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ। देखिए उसना चावल का भी पेस्ट बन चुका है। पूरा मैं महीन पीसी हूँ, इसको तो बाहर कर लेती हूँ। उसना चावल का बैटर मैं बना चुकी हूँ। अब मैं तवा में मैं थोड़ा सा तेल डाल चुकी हूँ। अब मैं इसमें कटोरी ढाप देती हूँ। दोनों तरफ से सेका गया है। अब मैं इसे निकाल देती हूँ। इसी तरह से बाकी सब्जी बना लेती हूँ मैं। मैं ढक्कन को चेक कर लेती हूँ। दोनों अच्छी तरह से सेका गया। अब इसी तरह से और बार बना लेती हूँ मैं। मैं दूसरी तरफ कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए दे चुकी हूँ। तेल गरम हो चुका है। अब मैं इसमें जीरा फोड़न डाल देती हूँ। जीरा, अब मैं टमाटर डाल देती हूँ। देखिए टमाटर फ्राई हो चुका है हल्का सा। अब मैं इनमें मिक्स मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, मिक्स मसाला, ये तीनों को डाल देती हूँ। मैं इनमें हल्का सा पानी दे चुकी हूँ। अब थोड़ा सा नमक, दोनों तरफ से सेका गया है। अब मैं इसे निकाल देती हूँ। मसाला फ्राई हो चुका है। अब मैं इनमें उबले हुए आलू को डाल देती हूँ। देखिए आलू मसाला दोनों अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है।
अब मैं इनमें पानी दे देती हूँ। देखिए आलू दम बन चुका है। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। ये अरवा चावल और उड़द दाल की मैं घोल बना चुकी हूँ। थोड़ा सा मैं तेल दे चुकी, तेल गरम कर चुकी हूँ। अब मैं इसे डाल देती हूँ। इसे पतला पतला करके करूँगी। देखिए दोनों साइड सेका गया है। अब मैं इसे बाहर कर देती हूँ। अब इसी तरह से बाकी सब भी कर लेती हूँ। तावा को मैं नीचे उतार कर ये बैटर डाल रही, इसलिए ताकि चिपके ना ये। देखिए बाकी सब कुछ सुखा गया दोनों तरफ से। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। देखिए चावल का पीठा बन चुका है। यह है उसना चावल का, इसे पूरी पूरी के जैसे छोटा छोटा बनाई हूँ। यह है अरवा चावल और उड़द दाल की रोटी के जैसे बनाई हूँ। यह है आलू दम। आप लोग एक बार जरूर ट्राई कीजिए, कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।